अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लर्निंग अर्निंग फन। दोस्तों मेरे सामने पड़ा हुआ है डेल का लैपटॉप जो कि मॉडल है E6410। ये कोर i5 फर्स्ट जनरेशन लैपटॉप है। मैं हार्ड डिस्क निकालूंगा आपके सामने। अगर आप इसका हार्ड डिस्क निकालना चाहते या लगाना चाहते और आपको लोकेशन नहीं पता तो ये वीडियो आपके लिए। सबसे पहले आपने क्या करना है, इसको उल्टा करना है और बैक कवर पे 3-4 स्क्रू लगे होते हैं। आपने किसी स्क्रू ड्राइवर से इसको सेफली और अच्छी तरीके से आराम से रिमूव करना है। एक ये यहाँ लगा होता है, एक यहाँ पर लगा होता है दरमियान में मेन वाला, एक इस साइड पे। फिर उसके बाद जब ये स्क्रू आप निकालें तो अपने हाथ से थोड़ा सा इसी तरफ इसको जो है वो मूव करना है। जब आप इसको मूव करेंगे तो कवर बैक कवर जो है वो इसका निकल जाएगा। ये पूरा सिस्टम है, अंदर मशीन जो है वो अंदर यहाँ पर है। ये मुख्तलिफ डिवाइस ऐसे बायोस सेल अगर आप देख रहे हैं तो ये बायोस सेल है जिसका कनेक्शन यहाँ लगा होता है। ये हार्ड डिस्क का लोकेशन है, इसके अंदर हार्ड डिस्क पड़ा होता है। इसके ऊपर ये आपको स्क्रू नज़र आ रहे होंगे। आपने इसी दो स्क्रू जो है इसको रिमूव करना है आराम से। जब आप इसी दो स्क्रूज को रिमूव करेंगे तो आपका हार्ड डिस्क आसानी से निकल जाएगा, जैसे कि आप अभी इस वीडियो में देखेंगे। मेन वाला स्क्रू ये है। अगर ये टाइट ना हो और अच्छी तरह नहीं लगा हो तो फिर आपका जो है सिस्टम हार्ड डिस्क नहीं लेगा, वो आपको नो बूट डिवाइस, नो बूटेबल डिवाइस वगैरह ये ऑप्शंस आपको, ये एरर्स आपको दिखाएगा। तो उसके लिए आपने इसी स्क्रू को टाइट रखना है। जब आप इसको रिमूव करेंगे तो फिर आराम से इस तरफ मूव करना है इसको। और ये निकल गया मेरा हार्ड डिस्क। अब मैं इसको साफ़ कर सकता हूँ, चेंज कर सकता हूँ, जो भी मैं चाहूँ कर सकता हूँ। अगर आपको कोई एरर वगैरह हार्ड डिस्क में दिखाई दे रहे तो आपने इसी के कार्बन को किसी रबर से या किसी साफ़ कपड़े से इसको साफ़ करना है। ज़्यादा इस्तेमाल से ये जो है वो ये मसाइल दिखा रहे होते हैं। लगाना किस तरह है, वापस इसी तरह आपने इसको लगाना है और दोनों स्क्रू जो है वो अच्छी तरह लगाने हैं ताकि ये स्पेस जो है इसके अंदर ना आ जाए और कनेक्शन अच्छी तरह लग जाए। इसके अलावा आपके ज़हन में कोई सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखें। मिलते हैं इंशाल्लाह किसी अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।